हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू पीकूस पेरेंटिंग। मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ जिंजर मिल्क की रेसिपी, जो बेबीज़ के लिए कफ एंड कोल्ड में बहुत ही यूज़फुल है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं जिंजर मिल्क की रेसिपी। जिंजर मिल्क बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है अमूल गोल्ड 500 ml, अदरक 1 टेबलस्पून जिसे मैंने छील लिया है, तुलसी लीव्स 8 से 10 पत्ते, जैगरी 1 टेबलस्पून। अभी इन सबको दूध में अच्छे से मिला लें। अगर आप चाहें तो इसमें इलायची भी ऐड कर सकते हैं। अब दूध को गैस पे रख दें। हम इस दूध को अच्छे से स्टर करेंगे। आप देख रहे हैं कि दूध में उबाल आना शुरू हो गया है। इसे हिलाते रहिए, हिलाते रहिए। सो फ्रेंड्स, इसे 2-3 उबाल ना आ जाए तब तक उबालें। और तुलसी लीव्स का और अदरक का दोनों का फ्लेवर दिया जाएगा इसमें। 2-3 उबाल आने की वजह से दूध अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा। अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर रही हूँ और इसमें तुलसी और अदरक का फ्लेवर भी आ जाएगा। तो फ्रेंड, मैं अपने बेबी के लिए जिंजर मिल्क या फिर अंजीर वाला मिल्क यूज़ करती हूँ। मैंने कभी भी हॉर्लिक्स, कॉम्प्लान या कॉर्नफ्लेक्स इसका यूज़ नहीं किया है। तो फ्रेंड्स, आप भी ये रेसिपी अपने बेबी के लिए ज़रूर ट्राई करें। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी ये मुझे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से करें। थैंक यू।